नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कोल्ड्रॉक्स सिरप के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट कौन कौन से हैं और इसका यूज हम किस कंडीशन में कर सकते हैं और इसकी डोज क्या है, हम आपको सब कुछ बताएंगे इस कोल्ड्रॉक्स सिरप के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास में दिख रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरा वीडियो उन तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों, तो होता क्या है कि मान लो कोई चाइल्ड है, उसको अगर फीवर आता है तो उसको हम नॉर्मली जो पैरासीटामोल है वो सिरप देते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको फीवर के साथ में सर्दी मीन्स जुकाम भी होता है और खांसी भी होती है, तो उस ऐसे पेशेंट को हम ये कोल्ड्रॉक्स जो सिरप है उसको हम प्रेस्क्राइब करते हैं। तो इसमें जो कोल्ड्रॉक्स सिरप है तो इसमें हम देख लेते हैं कि केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट कौन कौन से हैं। तो इसमें जो 5 ml सिरप है उसमें अगर हम बात करें केमिकल कंपोजिशन की कि कौन सी कंपोजिशन कितनी मात्रा में डाले गए हैं, तो चलिए देख लेते हैं। जो 5 ml सिरप है उसमें फिनाइलनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड है 5 mg और इसमें क्लोरफेनिरामिन मेलेट है 0.5 mg, पैरासीटामोल है वो है 125 mg और इसमें जो सोडियम सिट्रेट है वो है 60 mg और इसमें मेंथोल को भी डाला गया है 1 mg। मेंथोल जो है वो कूलिंग इफेक्ट शो करता है और इसका जो फार्मूलेशन है वो इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग किया गया है। यानी कि ये जो है इसमें जो फिनाइलनेफ्रिन क्लोरफेनिरामिन ये जो होते हैं वो एंटीहिस्टामाइन होते हैं, यानी कि जो हिस्टामिनिक रिएक्शन है उसको रोक देते हैं, यानी कि जो एलर्जिक रिएक्शन होती हैं उनको रोक देते हैं। तो ये क्या करता है कि जिन चाइल्ड्स में फीवर के साथ साथ खांसी जुकाम भी है तो उन चाइल्ड्स को हम ये दे सकते हैं। और इसके साथ हम अदर कम्बिनेशन मेडिसिन जैसे एंटीबायोटिक भी हम इसके साथ देते हैं, जैसे हमारा सेफेक्सिम हो गया और हमारा एमॉक्सिसिलिन हो गया, ये हम इनके साथ कम्बिनेशन में दे सकते हैं। अगर हम बात करें इसकी डोज़ की, तो इसकी जो डोज़ है वो अगर आपका बच्चा जो है वो 1 ईयर का है तो आप इसकी 5 ml डोज सुबह 5 ml शाम को दे सकते हैं, यानी कि 5-5 ml आपको इसको सुबह शाम देना है। जिन बच्चों को बुखार आता हो, खांसी आती हो या जुकाम आता हो और या नाक बहती हो, जिन लोगों बच्चों की नाक बहती है, तो ऐसे पेशेंट हैं, ऐसे चिल्ड्रंस हैं, ऐसा चाइल्ड है, ऐसे बच्चे हैं, उनको हम ये प्रेस्क्राइब कर सकते हैं। क्योंकि इसमें जो पैरासीटामोल है वो फीवर को ठीक करेगा और इसमें क्लोरफेनिरामिन और फिनाइलनेफ्रिन जो है वो जो जुकाम है उसको ठीक करेगा और इसमें मेंथोल डाला गया है जो कि गले में अगर कूलिंग इफेक्ट शो करेगा, जिससे क्या होगा गले में अगर खराश वगैरह मालूम पड़ती है तो वो इससे फील नहीं होगी और पूरी तरीके से कूलिंग इफेक्ट शो करेगा। अगर हम बात करें इसकी एमआरपी की, तो इसकी एमआरपी जो है वो है 45 रुपीज़। अगर हम बात करें इसकी पैकिंग की, तो ये 60 ml का सिरप आपको मिल जाएगा। और अगर हम बात करें इसकी कंपनी की, तो ये डेलवर्ट लेब का ब्रांड है। तो दोस्तों जो ये कोल्ड्रॉक्स सिरप है, ये जिन बच्चों को बुखार आता है, बुखार के साथ में खांसी जुकाम सर्दी होती है, तो उनको हम ये दे सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में दिख रही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरा वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इंडियन